आप जुकाम जुकाम की बात कर रहे हो, आपको कभी सर्दी भी लग जाए ना तो मुझे बता देना, ठीक है, इस औषधि को पीने के बाद। मैं तो कहता हूँ जी जुकाम होगा ही नहीं, ऐसी औषधि है, जुकाम सर्दी कभी नहीं होगी जिंदगी में, जड़ से खत्म इस औषधि से। आप यूज करके देखो, हर जगह मिल जाती है आसानी से। देखिए दोस्तों, ये वही औषधि है जिस औषधि से जुकाम बिल्कुल भगाया जा सकता है दोस्तों, है ना। ये वही औषधि है दोस्तों। इस औषधि से हम अपना जुकाम, सर्दी, ठंड सब कुछ दूर कर सकते हैं, खांसी सब कुछ ठीक हो सकता है। यह बड़ी कामगार औषधि है दोस्तों। इस औषधि को अगर हम लगातार सेवन करते हैं तो सर्दियों में तो हमें कभी भी जुकाम नहीं होगा, जड़ से खत्म हो जाएगा दोस्तों जुकाम। ये इस प्रकार की औषधि है। इस औषधि से जुकाम बिल्कुल पूरी तरह से नष्ट हो जाता है, जड़ से खत्म, जुकाम का नामो निशान नहीं रहेगा दोस्तों। देखो दोस्तों, आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको देखो इतने छोटे छोटे टुकड़े, 5 टुकड़े काट लेने हैं सेम आकार के, मतलब एक लंबी यह गिलोय नाम की औषधि आपको लेकर आनी है, और फिर इतने टुकड़े काट कर फिर आपको इसमें रखनी है। अपने कूटने के लिए हम इसको कूटने जा रहे हैं, अब इसको कूटेंगे दोस्तों। इसकी कुटाई दोस्तों हमको अच्छी तरह से करनी होगी, है ना। इसको पहले कूटेंगे। इस औषधि का नाम गिलोय है दोस्तों। चलो दोस्तों, इसको कूटते हैं। हाँ दोस्तों, इसको अच्छी तरह से कूट लेना है, अच्छी तरह छोटी छोटी तरह से कूट लेना है दोस्तों। इसको बिल्कुल पतला कर लेंगे दोस्तों कूट कर। क्योंकि कूटने से दोस्तों यह ठीक तरह से कूट जाती है। और इसको पानी में डाल लेंगे। फिर कूटने के बाद एक पतीला लेंगे, पतीले में इसको निकाल के पतीले में डाल लेंगे दोस्तों। पानी के अंदर इसमें 1 गिलास पानी डालेंगे दोस्तों। 1 गिलास पानी, देखो अच्छी तरह से कूट गई ना। 1 गिलास पानी में इसको गैस पर चढ़ा देंगे, और गैस पर ये धीरे धीरे उबलेगी। इसमें कुछ झाग से उठने शुरू हो जाएंगे दोस्तों, धीरे धीरे उबल रही है। अब जब इसमें झाग बनने लग जाते हैं, झाग बनेंगे तो पानी बिल्कुल ही आधा रह जाएगा दोस्तों। 1 गिलास पानी लिया था ना, तो आधे गिलास से भी कम रह जाएगा पानी। इसको उबलते रहना है, उबलते रहने देना हमने, ठीक है। उबलता रहेगा तो देखिए दोस्तों, इस तरीके से इस गिलोय में से झाग उठेंगे। गिलोय बेल है दोस्तों, ये गिलोय बेल आसानी से कहीं पे मिल जाती है। अब ये झाग उठ रहे हैं दोस्तों इसमें से। देखो दोस्तों, पानी बिल्कुल ही कम रह जाएगा, ठीक है। 1 गिलास पानी लिया था, आधे गिलास से भी कम रह जाएगा, और इसका सारा रस पानी में आ जाएगा बेल का। दोस्तों, यह औषधि श्वेत रक्त कोशिकाओं को बढ़ाती है। सर्दी में हम नियमित रूप से इसका सेवन, इतना ही सेवन करना चाहिए, इतनी बड़ी ही लेनी चाहिए, 5 छोटे छोटे लेकर हम इसका सेवन कर सकते हैं। हथेली के समान मात्रा में तोड़ के ले आओ, और काट के धोगे उसको ऐसे उबाल लो, है ना। दोस्तों देखो, अब पानी बिल्कुल ही कम रह गया है। अभी हम इसको छान लेते हैं दोस्तों। छान के इसको छान लिया दोस्तों। अब देखो क्या कितना रह गया, देखो गिलास से भी आधे से भी कम रह गया। ये भी छोटी गिलास ही है देखो। अब इसको गर्मा गर्म पी जाओ दोस्तों, बहुत अच्छा रहेगा। तो जी दोस्तों, इस तरीके से आप इस गिलोय औषधि का इस्तेमाल करेंगे तो बहुत ही अच्छा रहेगा। इसी तरह से सेवन करना है, और आप कभी भी बीमार नहीं होंगे। मैं दुआ करता हूँ आप स्वस्थ रहेंगे।